क्या लेकर आया? ब्रेड। क्यों? ब्रेड चॉप बनेगा। आज हमारे घर बनेगा ब्रेड चॉप। वाह। मेरे लिए सैंडविच। मेरे लिए भी सैंडविच, इसकी तुम्हारे लिए ब्रेड चॉप। तो फ्रेंड्स, आज मैं बच्चों के डिमांड पर फटाफट झटपट मैं एक कुछ रेसिपी बना रही हूँ, स्नैक बना रही हूँ, नॉट रेसिपी। तो ये है झटपट बनने वाला ब्रेड चप, और उससे ही मैं सैंडविच भी बना लूँगी। आप देखिए मेरे ब्लॉग में। तो इसे सैंडविच बनाने के लिए और ब्रेड चप बनाने के लिए मैंने स्टफिंग तैयार किया है, वो है आलू मिक्स। आलू को मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो सबसे पहले मैंने आलू को तो बॉईल करके छील लिया है। उसके बाद फिर मैं उसे फ्राई करने के लिए जिस इंग्रेडिएंट्स को दूंगी उसे मैं तैयार कर ले रही हूँ। तो मैंने एक प्याज, 3-4 हरी मिर्च और कुछ धनिया पत्ता को मैंने चॉप कर लिया है, जो कि आप देख रहे हैं कि मैं चॉप कर रही हूँ। और उसके बाद फिर मैं क्या करूँगी, आलू को फ्राई करने की तैयारी करूँगी। तो इसके लिए मैं सबसे पहले तो आलू को मैश कर लूँगी पूरी अच्छी तरह से अपने हाथों की मदद से। ठीक है, इसे अच्छी तरह से मैश कर लूँगी। उसके बाद कढ़ाई गर्म करूँगी और उसमें मैं मूंगफली के कुछ दाने फ्राई कर लूँगी। इसे बिना किसी ऑयल के ही इसे फ्राई करना है। ये जब मूंगफली के दाने चटक जाएं तब फिर मैं इसे निकाल लूँगी। और निकालने के बाद जो इसमें मूंगफली में जो छिलके हैं उसको मैं अपने हाथों की मदद से उसे मसल कर हटा लूँगी। कढ़ाई मेरी गर्म थी तो मैंने इसमें तेल डाल दिया, और तेल जैसे ही गर्म हो गया मैं इसमें हरी मिर्च और लगभग 1 इंच अदरक को क्रश करके डाल दिया। उसके बाद चॉपिंग प्याज डाल के इसे फ्राई किया। हमें लगभग इसे 1 मिनट फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं लाल करना है प्याज को। बस ये मरमरा हो जाए उतनी तब तक मैं इधर मूंगफली के छिलके को हटा ले रही थी। देखिए मेरा जो प्याज है बस इतना ही भुना हुआ रहना चाहिए। उसके बाद फिर मैंने जो आलू मैश कर रखा था उसे मैं इसमें डाल दी, और डालने के बाद इसे अच्छी तरह से पूरे प्याज के साथ इसे मिला लेना है। उसके बाद अकॉर्डिंग टू द टेस्ट मैं इसमें नमक डालूँगी और थोड़ा सा चिकन मसाला, लगभग हाफ़ चम्मच, ज़्यादा नहीं। और इसे अच्छी तरह से फिर मिला लेना है। और मिलाने के बाद जब लगेगा कि ये मेरा जो आलू है वो अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, तो लास्ट में मैं इसमें जो चॉप की हुई धनिया है उसे मैं डाल दूँगी, और भुना हुआ बादाम उसे डाल के फिर अच्छे से मिला लूँगी। और मैं आपको क्या बताऊँ फ्रेंड, ये जो भुना हुआ आलू है ना, इसे चोखा भी कहते हैं, ये इतनी टेस्टी, मतलब स्मेल भी इतना अच्छा आ रहा था और ये खाने में भी बहुत अच्छा लग रहा था। आप लोग भी ऐसे ही, ज़्यादा कुछ उसमें ना डालें। अब मैं यहाँ पे क्या है कि बेसन का घोल तैयार कर ले रही हूँ। इसके लिए मैं बेसन और उसमें मैं नमक, हल्दी, जीरा पाउडर, गोलकी पाउडर, लहसुन 2 चम्मच और हरी मिर्च कुछ काट के, और जो धनिया चॉप किया हुआ था उसे मैं डाल दूँगी। और डालने के बाद मैं इसे अच्छे से इसका एक बैटर तैयार करूँगी। फ्रेंड, जो बैटर होगा वो उसका जो थिकनेस होगा वो आप देख सकते हैं ब्लॉग में कैसा है। और इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है देखिए। और अपने हाथों की मदद से इसको लगभग 5 से 10 मिनट फेंटिए, क्योंकि मैं इसमें किसी भी तरह के सोडे का यूज़ नहीं की हूँ। तो फेंट के उसे कुछ देर छोड़ देंगे तो वो खुद फूल जाएगा। तब तक मैं यहाँ ब्रेड को क्या कर रही हूँ, कटिंग लगा ले रही हूँ, ताकि और जो मेरा स्टफिंग है उसमें डाल के मैं उसे रेडी कर ले रही हूँ। बस मुझे इसे बेसन में डिप करना है और डीप फ्राई करना है। बस ये झटपट बनने वाली रेसिपी है। बस लगे रहना है, ये आधे घंटे में बन के भी तैयार हो जाएगी और आप खा भी लोगे आराम से। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से सब तैयार करके रख लिया है, और तेल हो गया है मेरा गर्म, और देखिए फटाफट मैं छानना शुरू कर दी। और ये खाने में बहुत ही अच्छा बना था। और जो भी न्यू कमर है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये मेरा जो है ब्रेड चप बनकर तैयार हो गया। लेकिन बच्चे कह रहे थे मैं ये नहीं खाऊंगा, इसलिए मैंने उन लोगों के लिए आलू वाला ही सैंडविच बना दिया। यहाँ मैंने नॉन स्टिक तवा में बटर थोड़ा डाला, और बटर डालने के बाद जो मैंने तैयार किया था ना ब्रेड के साथ आलू को स्टफिंग करके, उसी को मैं इसमें देखिए अच्छे से डालकर इसे दबा दबा कर सेक दी। ये भी खाने में बहुत ही अच्छी लग रही थी, बहुत ही अच्छे। जिस बच्चे को बेसन का आइटम ना पसंद हो वो इस तरह से भी खा सकते। तो मेरे बच्चे इसे बहुत दिलचस्पी से खाते हैं। तो देखिए इसका लुक भी कितना ऑसम है, और ये खाने में भी बहुत ही अच्छा लगा।
और इसे आप मेयोनीज़ या फिर सॉस के साथ खाइए।